ਵਕੀਲ ਸਾਹਿਬ। ਜਿਹੜਾ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਾਰੀਗਰ ਗਾਂਠੇ ਠੀਕ ਆ
तो ये 5 मिनट लगे हमें वहाँ से लेके यहाँ आने तक, पूरे 5 मिनट्स। सारे लोगों ने अपनी स्टार्ट कर दी है, जैसे ही लगेगा तो बाइक आगे लेके चलेंगे। बेटी अभी खड़ी नहीं हुई, भाइयों ने घुमा दिया है। उधर से आने वाले भाई भी शुरू हो गए।